Hello everyone. So today in this video we will going to talk about KVS skill test जो टीयर 2 होने वाला है केंद्रीय विद्यालय संगठन का, उसके ऊपर आज हम बात करेंगे। और ये वीडियो आप अगर आपने DRDO सेप्टम में एडमिनिस्ट्रेटिव या एडमिनिस्ट्रेशन एंड एलाइड में फॉर्म भरा है तो उसके लिए भी ये काम आएगा। वाई? बिकॉज उसका भी टीयर 2 टाइपिंग टेस्ट है। ठीक है। सो सबसे पहले मैं आपको 3-4 चीज़ें यहाँ पे बताना चाहूँगा एंड दैट इज़ कि ये जो है टाइपिंग टेस्ट किस तरीके से लिया जाएगा। सो टाइपिंग टेस्ट स्क्रीन टू स्क्रीन लिया जाएगा, मतलब आपको स्क्रीन से ही देखना है और स्क्रीन पर ही टाइप करना है। ठीक है। पेयर माई हैंड राइटिंग बिकॉज मैंने जस्ट ये अभी भी ख़रीदा है, दैट इज़ द रीज़न वाई आई एम नॉट एबल टू write properly. I didn't get that amount of accuracy while writing in this particular pen tab. नेक्स्ट थिंग इज़ एक्यूरेसी। एक्यूरेसी का भी बहुत डाउट था कि उन्होंने सिर्फ 35 वर्ड्स पर मिनट मांगा था और एक्यूरेसी के बारे में कोई ज़िक्र नहीं किया है। सो एक्यूरेसी यहाँ पर अकॉर्डिंग टू मी बहुत सारे एग्ज़ाम्स में लेस देन 5% होनी चाहिए। सो ये बेयर मिनिमम है, मतलब इतना तो आपको लेकर ही चलना है, मतलब आपकी 95% की एक्यूरेसी होनी चाहिए। ठीक है, तो लेस देन 5% का आपका एरर होना चाहिए। सो एक्यूरेसी अगर आप ये लेकर चलेंगे तब भी आप सेफ जोन में रहेंगे। और फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपको ऐसा लग रहा है कि नहीं एक्यूरेसी इतनी नहीं आ रही है तो ट्राई करिए। अभी जब आप मतलब प्रैक्टिस कर रहे हैं तब आप ट्राई करिए कि आपकी एक्यूरेसी 95% तक रहे मेंटेन। ठीक है, अब वो कैसे प्रैक्टिस करने में मालूम चलेगा वो मैं अभी आपको आगे बताऊंगा यही वीडियो में। ठीक है। देन CPT की बात है, दैट इज़ कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट। अब वो MCQ पैटर्न में होगा या फिर प्रैक्टिकल होगा, सो ये नहीं मालूम है। तो देखिए, लास्ट टाइम MCQ पैटर्न में हुआ था, तो अभी इस साल भी यही अनुमान लगा सकते हैं कि MCQ पैटर्न में ही होगा। सो प्रैक्टिकल का बहुत रेयर चांस है, नहीं ही होगा प्रैक्टिकल से, कि आपको बनाना पड़ेगा एक्सेल शीट और फॉर्मेटिंग करना पड़ेगा वर्ड में वगैरह वगैरह। ये सब आपका शायद से क्या मतलब 80% श्योर है कि नहीं होगा। अब जब जैसे ही टीयर 2 के एडमिट कार्ड आएंगे तब हमको मालूम चल जाएगा कि किस फॉर्म में वो लोग कंडक्ट कराने वाला है, MCQ पैटर्न में कंडक्ट कराने वाला है या फिर दे विल गोइंग टू टेक प्रैक्टिकल एग्जाम फॉर कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट। ठीक है। नाउ कम्स फ्री सोर्स टू प्रैक्टिस टाइपिंग टेस्ट। अब देखिए, फ्री सोर्स मैं आपको एक बता दे रहा हूँ और ये बहुत कारगर है आपके लिए क्योंकि ये बहुत हेल्प करता है। देखिए, आपको एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है एंड दैट वुड बी सोनी टाइपिंग ट्यूटर। अभी आप यहाँ पर देख रहे होंगे नीचे टास्क बार में शो कर रहा है। ठीक है, अभी देखिए मैं इसको क्लिक कर रहा हूँ, देखिए सोनी टाइपिंग ट्यूटर। बस ये पर्टिकुलर एप्लीकेशन में आपको यहाँ पर ये टेक टेस्ट पे जाकर क्लिक करना है एंड देन बस आपको लिखना शुरू कर देना है। देखिए यहाँ पर 250 से ज़्यादा एक्सरसाइज हैं, 250 जितनी एक्सरसाइज हैं। इसमें आप कोई सा भी एक सेट ले लीजिए और बस उसको लिखना शुरू कर दीजिए। जैसे आप लिख कर ख़त्म करेंगे, 10 मिनट्स का टाइम है, यहाँ पर आप 5 मिनट्स 10 मिनट्स आपको लेकर चलना है क्योंकि 10 मिनट्स का ही आपका टेस्ट होगा। सो 10 मिनट्स का ये जो टाइम है ये आपको सिलेक्ट करना है और बस यहाँ पे लिखना शुरू कर देना है। उसके बाद आपकी रिपोर्ट आएगी कि आपने कितने वर्ड पर मिनट लिखा है और कितनी आपकी एक्यूरेसी थी, कितने आपको मार्क्स मिले और मोस्ट ऑफ द एग्ज़ाम में कितने मार्क्स किस तरीके से वो लोग काउंट करते हैं वो भी लिखा हुआ आएगा। देखिए मैंने इसके ऊपर एक वीडियो ही बनाई है, जस्ट अ मिनट, होल्ड ऑन। देखिए ये मेरा चैनल है, इसमें मैंने कल ही के दिन मैं लाइव हुआ था और मैंने एक टेस्ट दिया था, लाइव टेस्ट था और वो टाइपिंग टेस्ट था। देखिए ये वाला, इसके ऊपर मैंने पूरा लिख कर बाकायदा बताया है कि किस तरीके से आप टाइप कर सकते हैं। इसमें वॉइस नहीं है। देखिए जब मैं एंड में आऊँगा तब यहाँ पे लिखा होगा कितनी मेरी स्पीड है। देखिए जस्ट अ मिनट,
ये ऐसे अलग अलग एग्ज़ाम्स को लेकर ही बताता है। देखिए जस्ट मेरा ख़त्म होने वाला है, यहाँ पर ये ख़त्म हुआ टाइपिंग टेस्ट, तुरंत यहाँ पर मेरी देखिए स्पीड आ गई है। कितनी आई है, तो स्पीड आप देख सकते हैं 44 वर्ड्स पर मिनट की स्पीड है। और मेरी एक्यूरेसी कितनी थी, तो वो भी अभी यहाँ पे पता चल जाएगा। देखिए आरआरबी एनटीपीसी के हिसाब से जो उनका पैटर्न वो फॉलो करते हैं, उनके हिसाब से मैंने क्वालिफाई कर लिया है। ठीक है, थोड़ा सा आगे आते हैं हम। देखिए 99.39% की एक्यूरेसी है। ठीक है, सो इस तरीके से आपको लेकर चलना है। आई होप यू गॉट द पॉइंट। तो ये सॉफ्टवेयर जो है ये बिल्कुल फ्री है, आपको बस यहाँ पर गूगल पे आना है एंड देन यू हैव टू टाइप फ्री डाउनलोड सोनी टाइपिंग ट्यूटर। ठीक है, बस ये रहा, फर्स्ट आ गया। इस पर बस क्लिक करना है और आपको आपके डेस्कटॉप के लिए या आपके लैपटॉप के लिए ये डाउनलोड कर लेना है। एकदम फ्री है, बहुत यूज़र फ्रेंडली है और बहुत इजी टू यूज़ है, आप कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर KVS का जिक्र भी है कि KVS एग्ज़ाम के लिए ये यूज़फुल है। ठीक है, सेम इसी तरीके से आपका एग्ज़ाम में होगा, स्क्रीन टू स्क्रीन टाइपिंग होगा जैसे इसमें हो रहा है, जैसे स्क्रीन पे पूरा लिखा हुआ है और ये का यही आपको एज इट इज़ टाइप करना है नीचे। आई होप यू गॉट द पॉइंट। ठीक है, नाउ कमिंग बैक टू द टॉपिक। देखिए अब बात आती है कि 35 वर्ड्स पर मिनट अगर मांगा है तो आपको मिनिमम मतलब उससे तो ज़्यादा ही प्रैक्टिस करनी है। तो आपका स्पीड होना चाहिए अप्रॉक्सीमेटली 40 वर्ड्स पर मिनट, क्योंकि क्या है वहाँ पे जब एग्ज़ाम का प्रेशर होता है तब स्पीड थोड़ी घट ही जाती है, कभी कभी बढ़ भी जाती है, कभी कभी घट भी जाती है। बट हमको वर्स्ट कंडीशन के लिए प्रिपेयर करना है, दैट इज़ द रीज़न वाई हम 35 वर्ड्स पर मिनट से ज़्यादा की प्रैक्टिस करेंगे, ताकि उसको हम टारगेट बनाकर ज़्यादा एफर्ट मारें, सो दैट एग्ज़ाम में हम अच्छा परफॉर्म कर पाए वर्स्ट केस सिनेरियो में भी। ठीक है, तो इसके लिए मैं एक डेडिकेटेड वीडियो लेकर आऊँगा कि आपको किस तरीके से टाइपिंग करनी है एक्चुअली, जिससे कि आपकी ज़्यादा से ज़्यादा स्पीड हो उस मतलब जब आप मॉक दें या फिर जब आप वहाँ पर अपीयर हों तो। ठीक है, सो आई होप मैंने आपके सारे डाउट क्लियर कर दिए हैं KVS स्किल टेस्ट से रिलेटेड। हाँ, अब एक और चीज़ है, आप ये सोचेंगे कि ये जो MCQ पैटर्न होगा CBT का, मतलब CPT का, कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट का, उसमें नेगेटिव मार्किंग है या नहीं। सो उसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है, आपको क्वालिफाई करना है बस ये टेस्ट, और बस यू आर गुड टू गो। आई होप यू गॉट द पॉइंट। अभी मैं इसके लिए जैसे मेरे को सोर्स मिलता है ये MCQ के लिए फॉर कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट, वैसे ही मैं आपको बता दूंगा। सो स्टे ट्यून विद दिस पर्टिकुलर चैनल एंड कंसिडर सब्सक्राइबिंग टू दिस चैनल। आई नीड योर सपोर्ट एंड डू वॉच माई वीडियोज़, जो भी KVS से रिलेटेड है या फिर DRDO से रिलेटेड है। मैंने दोनों ही एग्ज़ाम दिए हैं, मैंने दोनों की वीडियो बनाई है, तो उससे लगती हुई जितनी भी वीडियोस हैं वो आप देख सकते हैं, कंज्यूम कर सकते हैं और नॉलेज गेन कर सकते हैं। थैंक्स फॉर लिसनिंग टू मी पेशेंटली। थैंक यू सो मच।